दोस्तों आज ही आदमी इस गाड़ी को सही करने वाला है। वैसे तो ये कार पूरी तरीके से खराब हो चुकी है, लेकिन अब देखने वाली बात यह है कि क्या ये आदमी से सही कर पाएगा। आइए जानते हैं। सबसे पहले वो गाड़ी के सारे पार्ट्स को अलग करके उस पे पेंट कर देता है और फिर सारे पार्ट्स को धोकर वापस लगा देता है। लास्ट लुक देखने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, ना तो मैं आपको कोई कसम दूंगी और ना ही बोलूंगी कि गर्ल हो तो ये करो, बॉय हो तो वो करो, लेकिन अगर वीडियो जरा सी भी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और रीस्टोर होकर गाड़ी कुछ ऐसी दिखती है।